ये बच्चों का कफ सिरप है, एलमोंड कफ सिरप। 10 जनवरी का ये न्यूज है। इसमें जो केमिकल है वो सेम इथाइलिन ग्लाइकोल जो कुछ महीनों पहले कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप में पाया गया था, जिस कारण कई बच्चों की मौत हो गई थी। यह नोटिफिकेशन तेलंगाना के ड्रग कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन ने जारी किया है, जिसमें स्टॉप यूज नोटिफिकेशन दिया है। जिसको भी ये कफ सिरप मिले, इसकी सूचना ड्रग कंट्रोल ऑफिस में देनी है। कफ सिरप यूज नहीं करना है। बच्चों की खांसी के लिए कोई भी कफ सिरप लेना वो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेना है। डॉक्टर की परामर्श के अनुसार कोई भी ब्रांडेड कंपनी का या फिर जो डॉक्टर लिख के दे ऐसे किसी भी कंपनी का नहीं लेना है। ये दूसरा केस पाया गया। अभी तो और भी केस आ सकते हैं, और भी कई कफ सिरप अभी मार्केट से निकल सकते हैं, लेकिन सरकार का हाथ थोड़ा भी ढीला चल रहा है। जब जब वो टाइट करेगी तो ऐसे निकलते जाएंगे।